गर्मी का मौसम था। सूरज अपनी पूरी तपिश के साथ आसमान में चमक रहा था। लोग गर्मी से परेशान होकर घरों में छिपे बैठे थे। तभी अचानक आसमान में काले बादल छा गए। तेज हवा चलने लगी और देखते ही देखते बारिश शुरू हो गई। लेकिन ये साधारण बारिश नहीं थी। बारिश के साथ साथ छोटे छोटे बर्फ के गोले, यानी ओले, गिरने लगे। लोग खुशी से घरों से बाहर निकल आए और उन ठंडे ठंडे गोलों को हाथ में लेकर खेलने लगे। गर्मी से झुलसती धरती को जैसे ठंडक मिल गई। कुछ ही देर में मौसम शांत हो गया, लेकिन लोगों के चेहरों पर मुस्कान छोड़ गया। उस दिन सबने महसूस किया कि प्रकृति कभी भी अपना रंग बदल सकती है और गर्मी के बीच भी ठंडक का एहसास दे सकती है।